तो मैच देखने जाएंगे ऐसा दिखेगा, हमें तो पता ही नहीं था। कम टू माय न्यू वीडियो गाइस। तो आज हम लोग आए थे कटरा मंदिर पे घूम रहे थे। तो यहाँ पर देखा तो यहाँ पर मंदिर सब बंद थे। हम लोगों ने सब मंदिर को बाहर से ही प्रणाम करके जाने लगे दूसरे मंदिर। और देखा कि यहाँ पर पोस्टर लगे थे। यहाँ पर 1 तारीख को हमारे बीना में आने वाले विपिन बिहारी जी। तो यहाँ पर इनका स्टेज सज रहा था। तो इसको देखने के बाद हम लोग हमारे कटरा मंदिर की नदी के दर आ गए। यहाँ पर देख रहे थे यहाँ पर चल रहा था काम, क्योंकि यहाँ पर सीढ़ी बनाई जा रही थी। ये मंदिर देखा बंद था। फिर हम लोग चल दिए डायरेक्ट गाइस मैच देखने। बात ये हुई थी, यहाँ पर कुत्ता घूम रहा था गाइस ग्राउंड में और वहाँ पर चल रहा था मैच। तो ये देखने के बाद हम लोगों ने देखा भाई ये बॉलर देख सकते हैं कितनी स्पीड से आके बॉल कराता है भाई, वो सामने आया तो छक्का ही जाए। तो इसको देखने के बाद हम लोग जाने लगे थे घर। तो गाइस आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री राम।